हे दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एसके व्लॉग्स। आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि आज मेरे यूट्यूब चैनल का फर्स्ट व्लॉग आने वाला है, जो कि हम लोग जो है दिल्ली से मसूरी ट्रैवल कर रहे हैं विद माय फ्रेंड। तो देखते हैं ओवरऑल हमारा आज का जो एक्सपीरियंस है कैसा रहता है। फर्स्ट मोटो व्लॉगिंग है हमारे चैनल की। प्लीज़ दोस्तों सपोर्ट करना हमारे चैनल को हमें, क्योंकि आज तक मैंने कभी मोटो व्लॉगिंग की नहीं है। हालांकि मैंने बहुत लंबी राइडें की हैं अपनी इस HF डिलक्स बाइक से। मैं अभी आपको बाइक भी दिखाऊंगा अपनी। इससे मैं जो है चंडीगढ़, हरिद्वार और आपका जो है मैंने लास्ट ट्रिप की थी वो मैंने की थी जम्मू एंड कश्मीर की। तो अभी सीधा आपको मिलते हैं गोप्रो मोड़ पे। उससे पहले आप बाइक देख लो, ठीक है? सीधा मिलते हैं गोप्रो मोड़ पे। तो आप बाइक देख लो। 84 किलोमीटर 5 घंटे तेज में। तो फाइनली हमने अपनी राइड स्टार्ट कर दी है। देखते हैं ओवरऑल एक्सपीरियंस हमारा कैसा रहता है, क्योंकि मेरा फर्स्ट मोटो व्लॉगिंग है अपने चैनल के लिए। आप लोगों का प्यार चाहिए, आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, ताकि हम ऐसी और व्लॉगिंग और अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए लाते रहें। और हाँ दोस्तों, थोड़ा साउंड क्वालिटी थोड़ी देख लेना आप लोग, प्लीज़ थोड़ा मैनेज कर लेना, क्योंकि मेरे पास माइक नहीं है। सिर्फ मैं गोप्रो के जो इंटरनल माइक होता है मैं सिर्फ उससे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आई नो कि साउंड क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं आएगी, तो प्लीज़ आप लोग थोड़ा मैनेज कर लेना अभी। बाकी जो है आप लोगों के लिए मैं अरेंज करूँगा अच्छे से, वॉइस को जितना मैं सही कर सकता हूँ उतना करने की कोशिश करूँगा। तो प्लीज़ यार सपोर्ट करना। और आपको दिखाते हैं दिल्ली टू मसूरी का सफ़र कैसा रहता है। जो भी कुछ इंटरेस्टिंग सा आएगा आगे आप लोगों को अपडेट करता रहूँ। तो चलो मिलते हैं फिर कहीं एक और अलग लोकेशन पे। तो अभी हम जो है सबसे जहाँ पहुँचने वाले हैं।
देख रहे होंगे सामने टोल है, ये मेरठ का टोल है। तो ऑलमोस्ट हमने जो है गाड़ी तकरीबन अपने घर से यहाँ तक 80 से 90 किलोमीटर चल गई होगी। और अब हम मेरठ क्रॉस कर रहे हैं, मेरठ टोल। इसके बाद में हम लोग अपना पहला स्टॉप लेंगे शिवा ढाबा पे। वहाँ पे हम लोग ब्रेकफास्ट वगैरह करेंगे, फ्रेश वगैरह होंगे थोड़ा, और उसके बाद अपनी जर्नी को कंटिन्यू करेंगे। देख सकते हैं आप, ऑलमोस्ट सुबह हो ही चुकी है। टाइम हो रहा है 6:18 मिनट। रास्ता काफ़ी खूबसूरत है और रोड भी बहुत अच्छी है यहाँ की। इस टाइम पहले आया था तकरीबन 1 साल पहले, तो बहुत टूटी हुई काफ़ी अच्छी रोड बना दी है यहाँ की। तो जो है काफ़ी हाइक चल रही है, हालांकि 50-60 स्पीड से ऊपर नहीं करा रहा, क्योंकि हमें एकदम तेज से पहुँचना, कोई जल्दबाजी नहीं है। क्योंकि प्यार से तेज के में पहुँचना रहता है, टाइम है आज तक पूरा दिन है हमारे पास। अगर हम शाम तक भी पहुँचते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। हमारी वैसे मेन डेस्टिनेशन जो है मसूरी है। अगर फिर भी कोई बाई चांस कोई दिक्कत होती है तो मोटे तो बीच में कहीं भी स्टे कर सकते हैं, कहीं भी कर लेंगे। तो चलो सीधा मिलते हैं पूरा ढाबा पे, बाकी बातें वहाँ पे करते हैं। तो फाइनली हम लोग जो है शिवा ढाबा पहुँच गए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमारी डेस्टिनेशन थी, जहाँ पे हमें रुकना था पहले ब्रेकफास्ट करने के लिए। तो अभी हम लोग जो है यहाँ पे ब्रेकफास्ट करेंगे, चाय नाश्ता करेंगे, कुछ खाएंगे पिएंगे, और उसके बाद अपनी राइड कंप्लीट करेंगे। तो अभी हम लोग ब्रेकफास्ट का वेट कर रहे हैं। अभी हम लोगों ने 2 चाय ऑर्डर करी है और 2 आलू के पराठे ऑर्डर करें। तो अभी हम लोग वेट कर रहे हैं तो ब्रेकफास्ट आने का। तब तक आप अचार देखो। ये हमारा सेटअप है गोप्रो का। बताना दोस्तों कैसा लगा आपको सेटअप मेरा, देख के बताना। ऐसे कैम 4000 है। आप एक बार बताना मुझे कि आप लोगों को कैसा लगा सेटअप। ये है शिवा ढाबा, टूरिस्ट ढाबा। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कभी भी आप मेरठ साइड में आएँ तो आप इस ढाबे पे एक बार जरूर तो यहाँ की चाय जरूर पिए। इसकी जो मेन ब्रांच है वो है हापुड़ में, बहुत से लोगों को पता होगा। ठीक है, तो मिलते हैं ब्रेकफास्ट। तो दोस्तों फाइनली हमने अपना ब्रेकफास्ट कर लिया है शिवा ढाबा पे। तो हम यहाँ से निकल रहे हैं अपनी डेस्टिनेशन के लिए, हरिद्वार के लिए। उसके बाद आगे कंटिन्यू करते हैं वीडियो को और दिखाते हैं, निकलते हैं यहाँ से शिवा ढाबा से और मिलते हैं वीडियो में आगे। तब तक के लिए आप थोड़ा सा यहाँ का व्यू एंजॉय कीजिए। ब्रेकफास्ट हो गया है हमारा। तो काफ़ी अच्छा खासा रोशनी हो चुकी है, आप देख ही सकते हैं। तो अब यहाँ से हमारी डेस्टिनेशन है सीधा हरिद्वार रुकने की, जो कि है यहाँ से। मैं अभी आपको बता देता हूँ कि हमारी डेस्टिनेशन हरिद्वार की है। हरिद्वार यहाँ से हाँ है। तो यहाँ से अभी जो शिवा ढाबा है, शिवा ढाबा से हमारी जो हरिद्वार है वो यहाँ से 74 किलोमीटर है, 74 किलोमीटर। इसलिए कि हमें 1 घंटा 17 मिनट दिखा रहा है, यानी कि अभी टाइम हो रहा है 8:05 और गूगल मैप दिखा रहा है 9:21। देखते हैं बाकी कितना टाइम लगता है, क्योंकि हमें कोई जल्दी नहीं, हम एकदम आराम से चला रहे हैं। तो चलो चलते हैं फिर। और हाँ, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को दिल्ली से लेके यहाँ तक की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस द बेल आइकन, और अपने दोस्तों के साथ में वीडियो शेयर भी कर सकते हैं आप आगे। तो चलिए चलते हैं, मिलते हैं हरिद्वार में सीधा। अब आपको अगर कुछ और इंटरेस्टिंग सा आता है रोड पे तो आपको दिखाता हूँ, नहीं तो फिर सीधा हरिद्वार में मिलते हैं आपको। तो दोस्तों अभी हम लोग पहुँच गए ISBT फ्लाईओवर सहारनपुर। तो हमने जो है हरिद्वार और ऋषिकेश वाला जो रास्ता था उसको एग्जिट करके हमने दूसरा रास्ता ले लिया। यहाँ से जो हाईवे आप देख रहे हैं सीधा, ये सीधा आपका देहरादून और मसूरी जा रहा है। तो हमने इसलिए इस वाले हाईवे को ले लिया है, हाईवे से हम लोग टच हो गए। बाकी हाईवे
क्रॉस करके जब मेन रोड पे आएंगे, मेन रोड से थोड़ा सा आगे आएंगे तो आपको ट्रैक दिखाई देगा, रेड लाइट। वहाँ से आप लेफ्ट लेंगे तो सीधा रास्ता अब जहाँ देख show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. तो आप देख सकते हैं यहाँ के रास्ते में जो है छोटे छोटे कैफ़े बने हुए हैं। यहाँ पे आप रुक के कुछ खा पी भी सकते हैं और स्टे करने के लिए गेस्ट हाउस भी बने हुए हैं, होटल्स भी हैं। मंसूरी के रास्ते में आपको यहाँ हर चीज़ मिल जाएगी, खाने पीने की, रहने के लिए भी आपको गेस्ट हाउस मिल जाएगा। और बाकी आप क्या ही बोलूँगा यहाँ के बारे में, जितना बोलूँ उतना कम है। यहाँ तो हर एक मोड़ पे एक नया व्यू आ जाता है, कैमरा बंद करने का मन ही नहीं कर रहा। देख सकते हो आप। और जिस तरीके से यहाँ पे ट्रैफिक दिख रहा है उससे साफ पता चल रहा है कि ऊपर जो है अच्छी खासी पॉपुलेशन है टूरिस्ट की, क्योंकि जिस तरीके से लोग गाड़ियाँ जा रही हैं तो उस तरीके से साफ पता चल रहा है कि ऊपर जो है टूरिस्ट काफ़ी मात्रा में होंगे। देखना ये है, चैलेंजेस ये है कि वहाँ पे रूम मिलता है या नहीं मिलता, वहाँ पे रूम मिलता है कितने का रूम मिलता है, क्योंकि सीजन स्टार्ट हो चुका है, स्कूल बंद हो चुके हैं कुछ, और कुछ बच्चों के स्कूल के पेपर हो चुके हैं, तो सब आ रहे हैं घूमने। तो देखते हैं ओवरऑल कैसा रहता है, तो हमें रूम मिलता है नहीं मिलता, मिलता है तो कितने का मिलता है, सब दिखाऊंगा मैं आपको। बाकी आप एक बार व्यू देखो। अभी गाड़ियों की लाइन देख के खुद ही अंदाजा लगा सकते हो कि ऊपर कितना ट्रैफिक होगा। होटल के चार्ज भी डबल हो रहे होंगे फर्स्ट टाइम, क्योंकि अब सब धीरे धीरे नॉर्मल हो गया कोविड की वजह से। और यहाँ पर कोई कोविड रिपोर्ट की भी ज़रूरत नहीं है। तो आप देख सकते हैं हमें ऊपर जो पहाड़ दिख रहे हैं आपको, तो सीधा वहाँ जाना है। पापा की पड़ी है, हेलमेट लगाना तो जरूरी है यार। पता नहीं क्यों लोग हेलमेट को अनदेखा कर देते हैं और इसे लगाना ही पसंद नहीं करते कि बाल खराब हो जाएंगे या लुक खराब हो जाएगा। यार तो उसे सेफ्टी दे दो ना, अगर जिंदा रहोगे तो लुक सेफ सब मिल जाएगा वापस, लेकिन जिंदा ही रहोगे तो क्या करोगे, यही तो सोचो ना। हम लोग ये सोचते ही नहीं है ना, उनको तो बस ये चाहिए कि भाई हमारे बाल खराब नहीं होने चाहिए, हमारा हेयर स्टाइल खराब नहीं होगा। बाकी आगे दिखाता हूँ आपको। फाइनली हम लोग जो है मसूरी पहुँच चुके हैं। मसूरी लाइब्रेरी चौक पे इस टाइम हम। अब यहाँ से हम लोग माल रोड के लिए जा रहे हैं अपने होटल। अभी फ़िलहाल हमने बुक नहीं किया है, अभी ओयो पे सिर्फ देखा है, और चलते हैं अपने होटल में, बाकी बातें होटल में करेंगे। तो अभी हम जो है मसूरी लाइब्रेरी चौक पे हैं। ये आप देख सकते हैं सामने जो ये बनी हुई है मूर्तियाँ 3, ये मसूरी का लाइब्रेरी चौक है। जी अभी हम ये मसूरी के लाइब्रेरी चौक है, आप देख सकते हैं ये है लाइब्रेरी चौक मसूरी का। सर जी माल रोड कहाँ है? इधर माल रोड पर भीड़।
तो अब हम माल रोड जा रहे हैं मसूरी के। तो यहाँ पे शायद ग्रीन टैक्स लगता है। लाइब्रेरी चौक से आपको सिर्फ देखना है, यहाँ से गोल चक्कर से राइट लेके आपको तो जो लिखा हुआ है यहीं पे जाना है आपको। ऑलमोस्ट हम पहुँच ही गए हैं। यहाँ पे कोई हमसे टैक्स नहीं लिया गया। ये है माल रोड मसूरी का। देख सकते हैं यहाँ पे कितना क्राउड है, कितनी भीड़ है यहाँ पे, देख सकते हैं आप लोग। ये है मसूरी का माल रोड। देखते हैं कहाँ हमें रूम मिलता है। बाकी क्राउड बहुत है यहाँ पे। बहुत जाम है यार, यहाँ पे बहुत जाम है। बहुत फेमस जगह है मसूरी की माल रोड। यहाँ का सबसे ज़्यादा फेमस है मसूरी का। हर जगह जहाँ भी आप हिली में जाओगे वहाँ पे माल रोड है ही। जैसे कि आप मनाली में चले जाओ, वहाँ भी एक माल रोड है। बहुत सारी जगह होता है माल रोड, हर जगह का अलग अलग होता है। जैसे कि अभी आप मसूरी का देख रहे हो। चलो देखते हैं कहाँ पे हमें होटल मिलता है, कहाँ पे हम लोग स्टे करते हैं और कहाँ पे हमें क्या मिलता है। देखते हैं, अभी होटल सर्च करते हैं, फिर सीधा होटल में बात करते हैं हम लोग आपसे। ठीक है, चलो। हम जो है मंसूरी के हमने होटल ले लिया है और अभी हम अपने होटल के अंदर में जो मंसूरी का जो लाइब्रेरी चौक है वहाँ से थोड़ा सा ऊपर जाके हमने होटल लिया है 1000 में। डिसेंट है, कोई ज़्यादा खास नहीं है, बस अपना हमें कौन सा यहाँ पे कुछ वो करना है। डिसेंट रूम लिया है अपना। बाकी मैं एक बार आपको रूम का टूर दिलवा देता हूँ। ये कुछ रूम है, मेरे सामने वॉशरूम है और ये बेड है। ये मेरा दोस्त है विफाद मलिक, हम दो। और ये कुछ से भी देख सकते हैं आप। डिसेंट है, ठीक ठाक है। बाकी मिलते हैं अभी नहा धो के फ्रेश होके, फिर करते हैं आगे बात।